मुझे इसे खरीदना है भाई, मुझे नहीं बेचना है इसे। सोच लो, मुंह मांगी दोगुनी कीमत दूंगा इसकी। 5, 10 में भी नहीं भाई, 15, 17 में भी नहीं भाई, 20 भाई, इसमें ऐसा क्या है, 23 नहीं भाई, एक बार बता तो इसमें ऐसा है क्या, 25, 30, 30 पे डन भाई, डन 30 पे भाई। पर भाई एक बात पूछूं, इसमें ऐसा है क्या जब इसका 30 देने को तैयार हो? तुम आज अगर इसके 40 भी कीमत मांगते ना, तो हम तुम्हें वो भी दे देते।